राजू देखो, मैं इस फूल को बाहर निकाल कर बताती हूँ। हाँ चंपा, देखो मैं भी निकालता हूँ। यार ये तो टूट गया। देखो राजू, मैं इस वाले फूल को कैसे निकालती हूँ। चंपा, मैं भी इस वाले फूल को निकाल कर बताता हूँ। यार ये भी टूट गया। चंपा, मुझे भी बताओ तुम इन फूलों को कैसे बाहर निकाल रही हो। मेरे हाथों से तो सारे फूल टूट जाते हैं। ठीक है राजू, इसके लिए सारे बच्चों को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। देखो राजू, सबसे पहले अपन इस पाउडर को इस सांचे में डाल देंगे। उसके बाद उनके ऊपर थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे। अब तुम्हें इन फूलों को बाहर निकालो तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। देखो सारे फूल कितने अच्छे से बाहर निकल रहे हैं और ये सारे फूल कितने अच्छे दिख रहे हैं। मैं इस फूल को इसमें लगा देती हूँ।